हाय दोस्तों, कैसे हो आप। मैं आपका दोस्त एमडी खुशनूर। दोस्तों, आज की वीडियो है जीपास ट्रिमर के बारे में। दोस्तों, आज के दौर में दाढ़ी रखना एक फ़ैशन सा हो गया है, लेकिन बहुत से ऐसे दोस्त हैं जिनको टाइम नहीं मिलता कि वो सैलून में जाके अपनी दाढ़ी सेट करवा सकें। तो दोस्तों, आज की वीडियो उन दोस्तों के लिए है जो लो प्राइस और वारंटी वाले ट्रिमर की तलाश में हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिए। दोस्तों, मार्केट में बहुत से ट्रिमर अवेलेबल हैं, बहुत से अच्छी कंपनियां के ट्रिमर अवेलेबल हैं, जैसे फ़िलिप्स है, पैनासोनिक है। इनकी लाइफ भी होती है, गारंटी भी होती है, बैटरी बैकअप भी होता है, लेकिन साथ साथ इनकी प्राइस भी ज़्यादा होती है, जो बहुत से ऐसे दोस्त हैं जो एफर्ट नहीं कर पाते हैं। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो में लो प्राइस और गारंटी वाली ट्रिमर आपके साथ अनबॉक्सिंग करते हैं और कुछ जानकारी आपके साथ साझा करते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लिखे हुए रेड कलर के बटन को दबा के सब्सक्राइब कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी दबा दें, जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, ये रहा जीपास का बॉक्स। दोस्तों चलिए अब इसे ओपन करते हैं, लेकिन ओपन करने से पहले आपको दिखला देते हैं ये जीपास का ट्रिमर। इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हो। अगर आपको इसी ट्रिमर को ख़रीदना है तो आप इसका मॉडल नंबर देख लीजिए और इसको आप शॉप पे इसी मॉडल नंबर को बोल के ले सकते हैं, GTR8676। जी हाँ दोस्तों, आप इसको ही लेना चाहते हैं सेम टू सेम ट्रिमर, तो ये मॉडल नंबर आपको याद रखना पड़ेगा। आपको जाके ले सकते हैं। देखिए, जीपास चार्जेबल ट्रिमर। तो दोस्तों, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा पैकिंग है इसका बॉक्स का। तो चलिए दोस्तों, इसको ओपन करते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या है क्या नहीं है। आपको दिख रहा होगा यहाँ बाहर से भी, तो बाहर से लुक होता है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। ये रहा दोस्तों आपके सामने, और देखते हैं इसके साथ क्या क्या मिला है। तो ये रहा मैनुअल कार्ड, जो हर इलेक्ट्रॉनिक सामान के साथ मिलता है, जो आपको अगर इस ट्रिमर में कुछ समझ में नहीं आ रहा तो इसके बारे में जानकारी दी होती है। आप इसमें गाइडलाइन है, ये जनरल सेफ्टी गाइडलाइन लिखा हुआ भी है, इसके बारे में लिखा है। आप इसको देख के इस्तेमाल कर सकते हैं अगर कुछ समझ में अगर नहीं आ रहा हो तो दोस्तों, ये रहा मैनुअल कार्ड गाइडलाइन का, और देखते हैं इसके साथ क्या मिला है। ये रहा दोस्तों वारंटी का कार्ड। ये सबसे मेन कार्ड है दोस्तों, इसी से आप जब भी ख़रीदते हैं तो इसका गारंटी की कार्ड होती है। तो ये 1 साल का गारंटी है। तो दोस्तों, इसमें लिखा होगा डेट और तारीख। ये रहा दोस्तों, मैंने इसे 6 अप्रैल 2020 को ख़रीदा है। तो दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पर 6 अप्रैल 2020 लिखा हुआ है और सिग्नेचर वगैरह सब है, वारंटी इन्फॉर्मेशन भी है। तो दोस्तों, ये रहा वारंटी कार्ड जो कि 1 साल का है। और दोस्तों, इसकी बात कर लें तो इसके देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ लिखा है अवेलेबल इन ओवर 86 कंट्री। 86 कंट्री में ये अवेलेबल है और 250 मिलियन सेटिस्फाइड कस्टमर हैं। ओवर 1500 प्रोडक्ट है इसका। वर्ल्ड क्लास सर्विस सपोर्ट है। तो आप इस पर भरोसा कर सकते हैं। ये दोस्तों 1984 से बहरीन की कंपनी है, अपना इलेक्ट्रॉनिक सामान बना रही है 1984 से। तो दोस्तों, देखते हैं अब इसके साथ क्या क्या मिला हुआ है। तो दोस्तों, ये रहा चार्जर केबल और इसके साथ लिक्विड है। ये रहा ट्रिमर। तो चलिए इसे ओपन करते हैं और आपको दिखलाते हैं इसके बारे में क्या है क्या नहीं है। तो दोस्तों, ये रहा ट्रिमर। काफ़ी अच्छा लुक है, आप देख सकते हो। बैक साइड से भी और फ्रंट साइड से भी काफ़ी अच्छा लुक है। ये रहा क्लिप, और ये देखिए दोस्तों, यहाँ से चार्ज करने का है। दोस्तों, इसको चार्ज करके देखते हैं कैसा इसका केबल में चार्ज करना पड़ता है। तो दोस्तों, इसको मैंने यहाँ पर अपने प्लग लगा दिया है, चार्जर सॉकेट है। तो चलिए इसे लगा के देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर लाइट जल गई है, मतलब ये चार्ज हो रहा है। तो बहुत इजी है, चार्ज करिए, लगभग 2 घंटा चार्ज करिए। इसकी बैटरी बैकअप की बात कर लें दोस्तों तो 30 से 40 मिनट आराम से बैटरी बैकअप देगा आपको, और आप इसको आसानी से चार्ज कर सकते हैं। और 2-3 बार आपको इसको एक बार फुल चार्ज करने पर यूज़ कर सकते हैं। और ये रहा ऑन ऑफ का बटन। तो चलिए एक बार देखते हैं इसे ऑन करके।
तो दोस्तों आपके सामने ऑन हो चुका है और इसे ऑफ कर देते हैं। और रहा बात सर इसकी क्लिप की, तो इसकी क्लिप देखिए यहाँ पे आपको दाढ़ी सेट करना है जितने mm की, 1 mm, 2 mm, 3 mm, तो आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। ये देखिए बढ़ रहा है। जितनी mm की दाढ़ी रखनी है उस हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हैं। आपको 0 mm की रखनी है तो आप इसको बिल्कुल हटा दीजिए। ये रही 0 mm की, तो आप बिल्कुल ब्लेड के जैसा दाढ़ी सेव कर सकते हैं। ये क्लिप हटा सकते हैं और इसे चालू करके देखते हैं। देखिए कैसा मूवमेंट है इसका, काफ़ी इसकी वॉल्यूम आ रही है, आपको सुनाई दे रहा है। तो दोस्तों आम ट्रिमर में अलग अलग क्लिप दिए होते हैं, 1 mm, 2 mm, 3 mm, अलग अलग सेट करना पड़ता है, मगर इसमें दोस्तों इसी में दिया हुआ है, इसी में आप सेट कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों जितने mm की आपको दाढ़ी सेट करनी है यहाँ से आप सेटिंग कर सकते हैं। तो ये रहा ट्रिमर, और बस ज़्यादा सामान नहीं है, सिंपल सा है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए बैटरी लगी हुई है, तो देखते हैं कौन सी बैटरी है। तो दोस्तों ये रही बैटरी NICD की AA 600 mAh की बैटरी है, 1.2 वोल्ट की है। तो दोस्तों आपका बैटरी बैकअप कम होता है तो किसी भी शॉप से ये बैटरी आम बैटरी है, किसी भी शॉप से आप ख़रीद के इसमें लगा सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों बैटरी। दोस्तों इसके चार्ज का वोल्ट लगभग 220 से 240 वोल्ट में आप AC में चार्ज कर सकते हैं। तो सिंपल सा है, ज़्यादा हाई फाई नहीं है। दोस्तों इसकी अब प्राइस की बात कर लें तो दोस्तों ये 50 रियाल का मैंने सऊदी अरब में ख़रीदा है। तो सऊदी अरब की करेंसी आप अपने कंट्री से मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपको वहाँ भी अवेलेबल है उतने ही प्राइस में। किसी भी शॉप में जाइए, जी पास की, वहाँ पर ब्रांचें हैं काफ़ी, तो आप वहाँ से ख़रीद सकते हैं और गारंटी 1 साल का है। दोस्तों इससे भी सस्ता ट्रिमर आपको दूसरे कंपनी में चाहिए तो इसकी वीडियो मैं पहले से बना दिया हूँ, आप चाहे तो आई बटन या डिस्क्रिप्शन लिंक पे जाके पूरी वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी हो, जैसी भी लगी हो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।